सहनाववतु सहनौ भुनक्तु सह वीर्यं करवावहै तेजस्विनावधीतमस्तु मा विद्विषावहै। ओम शांति शांति शांति। ओके व्यूअर्स, रियोग चैनल में आज आपका फिर स्वागत है। आज मैं आप लोगों के लिए ऐसी चीज़ लेकर आया हूँ जो आप आए दिन उससे आपका सामना होता होगा, जिसे हम कहते हैं खर्राटा यानी स्नोरिंग। आमतौर पे आप देखते होंगे कोई भी आदमी सो रहा है तो उसके सांसों से बड़ी कस के आवाज़ आती है, लंबा, और फिर बंद होता है। फिर जब वो सांस लेता है फिर वो आवाज़ होता है, फिर छोड़ता है। इसको स्नोरिंग कहते हैं। ये होता क्यों है, इसका रीज़न क्या है? जो हमारे सांस है वो हम विंड पाइप के जरिए अंदर लेते हैं। तो जब ये जो सॉफ्ट पैलेट है, सॉफ्ट पैलेट और यूविला अर्थात टॉन्सिल, तो वहाँ पे जो हमारा ऊपर से जो टॉन्सिल आ रहा है वो, और ऊपर तलवे के इसमें जो सॉफ्ट पोर्शन है, ये दोनों के मिलने से एक वाइब्रेशन होता है, जिसकी वजह से ये आवाज़ आती है। ये आवाज़ होती क्यों है, ये खर्राटा होता क्यों है? क्योंकि हमारा जो जीभ और थ्रोट, गले का जो मसल है वो कमज़ोर है, उसकी वजह से ये हमारा स्नोरिंग होता है। थ्रोट टिश्यू जो है, थ्रोट टिश्यू वो जो है बल्की हो गया है, हैवी हो गया है, इसकी वजह से। नेक टिश्यू हैवी हो गया है, इसकी वजह से। और जो हमारा टॉन्सिल है वो लंबा है, उसकी वजह से वो वहाँ टच होता है, और जब हम विंड पाइप से सांस खींचते हैं तो उसे वाइब्रेशन होकर के ये आवाज़ होता है। और जो नजल एयरवे है उसमें कोई ऑब्स्ट्रक्शन होने से भी ये आवाज़ होता है। या नाक के दोनों नासिका के बीच में जो वाल है उसमें कोई डिफॉर्मिटी है, उसकी वजह से भी ये स्नोरिंग होता है। तो इस तरह से ये इसके मेन कारण है। अब इसका इलाज क्या है? इसका इलाज इस बात पर निर्भर करता है कि वो डायग्नोज क्या हुआ। क्या वो नजल एलर्जी है, इसकी वजह से होता है, या फिर कोई इन्फेक्शन है उसकी वजह से हो रहा है, या कोई डिफॉर्मिटी है उसकी वजह से हो रहा है, या फिर टॉन्सिल के इनलार्जमेंट की वजह से है, या फिर जो नेजल कैविटी है उसके पीछे जो मसल है उसकी वजह से है। तो इन कारणों को देखने के बाद ही उसका इलाज किया जाता है। अभी जो आदमी इस चीज से पीड़ित है वो खुद भी कुछ चीजों का ध्यान रख सकता है, जिसकी वजह से ये कम हो सकता है। जैसे एक स्लीपिंग पैटर्न बनाए, दूसरा कि वो पीठ के बल ना सोए, वो किसी साइड में सोए, या तो लेफ्ट साइड सोए या राइट साइड, लेफ्ट करवट या राइट करवट सोए। सोते समय जो उसका सिर है वो 4 इंच से ज्यादा ऊपर ना हो। वो एक एथलीट की तरह डेली अपना एक नियम बनाए कि वो उठेगा, वॉक करेगा, जॉग करेगा, रन करेगा और एक्सरसाइज करेगा, ताकि उसका बॉडी वेट कम हो, कंट्रोल हो। कोई भी स्लीपिंग पिल या कोई मेडिसिन या ट्रैंक्विलाइजर सोने से तुरंत पहले ना ले। तो इस तरह से कुछ प्रिकॉशन वो लेकर के और खुद भी इस चीज को कंट्रोल कर सकते। अभी इसका यौगिक मैनेजमेंट कैसे करेंगे? यौगिक मैनेजमेंट के लिए सबसे पहला जो स्टेप है वो ब्रीदिंग है, ब्रीदिंग एक्सरसाइज। ब्रीदिंग एक्सरसाइज में पहला जो आसन है वो है हैंड्स इन आउट। वो ताड़ासन पोजीशन में करेंगे। इसमें इनहेल करते हुए दोनों हाथों को सामने लाएंगे, दोनों हथेलियां आमने सामने। और अभी जब हम इनहेल करेंगे तो जब सांस अंदर खींचेंगे तो दोनों हाथ बाजू में जाएंगे और ये पूरा चेस्ट रीजन एक्सपेंड होगा। और जब सांस छोड़ेंगे तो ये सामने आ जाएंगे। सांस भरना, सांस छोड़ना, सांस भरना, सांस छोड़ना, ये है हैंड्स इन आउट। अभी दूसरा जो है हैंड्स स्ट्रेच। इसमें दोनों हाथों को आगे लाएंगे, इसको इंटरलॉक करेंगे
इसको सांस को अंदर भरते हुए इसको आगे की तरफ ले जाएंगे और सांस छोड़ते हुए इसको छाती के सामने लाएंगे। सांस भरते हुए पूरे इसको दोनों बाजुओं को स्ट्रेच करेंगे आगे की तरफ। ये दोनों शोल्डर आगे की तरफ पुश होंगे। सांस अंदर, सांस बाहर। ये पहला स्टेप। दूसरा स्टेप, इस हाथ का स्ट्रेचिंग 135 डिग्री पे ऊपर, उसी तरह से पूरे हाथ को आगे खींचेंगे। शायद आपको देखने में दिक्कत हो तो मैं पोजीशन चेंज करता हूँ। सांस अंदर, सांस बाहर, सांस लेना, स्ट्रेच करना, सांस छोड़ना, वापस। ये दूसरा स्टेप। तीसरा स्टेप, ये पूरा ऊपर की तरफ, पूरा ऊपर स्ट्रेच होगा। ये पूरा पोर्शन, ये पूरा शोल्डर सब ऊपर की तरफ स्ट्रेच होगा। डाउन, सांस अंदर, सांस बाहर, सांस अंदर, सांस बाहर। नॉर्मल पोजीशन। और फिर आप अपने ओरिजिनल ताड़ासन पोजीशन पे आ जाए। अभी दूसरा जो है हम करेंगे इसमें डॉग ब्रीदिंग। डॉग ब्रीदिंग के लिए हम बैठ जाएंगे वज्रासन पोजीशन पे, दोनों पैर इस तरह खिले हुए और दोनों हथेलियां ऐसे, और श्वास को जिस तरह से डॉग ब्रीदिंग करता है उस तरह से करना है। जीभ बाहर होंगे, इसमें पूरा आपका ये गले का पोर्शन मसाज होता है, आपका ब्रीदिंग क्लियर होता है। दूसरा है रैबिट ब्रीदिंग। रैबिट ब्रीदिंग के लिए वज्रासन में ही रहेंगे, लेकिन हाथ ऐसे इतना झुका हुआ और मुंह खुले हुए होंगे। नीचे का होठ जो है ये इससे लगा हो, होठ मुंह खुले होने चाहिए, और इससे सांस लेने का जिस तरह से रैबिट सांस लेता है, ये है रैबिट ब्रीदिंग। अभी इसके बाद हम नॉर्मल पोजीशन में आ गए। अब करेंगे लूजनिंग एक्सरसाइज। लूजनिंग एक्सरसाइज के लिए सबसे पहले करेंगे हम नेक मूवमेंट्स। नेक मूवमेंट्स के लिए अपने पहले गले को सांस छोड़ते हुए नीचे ले जाएंगे, सांस भरते हुए ऊपर, पूरा ऊपर की तरफ ले जाएंगे, इस पे पूरा खिंचाव आएगा। सांस छोड़ते हुए नीचे, टुडी को चेस्ट से टच करना, या आपके मसल्स के ऊपर दबाव पड़ेंगे। सांस अंदर, सांस बाहर। ये है फॉरवर्ड बैकवर्ड बेंडिंग। अभी इसके बाद इसका दूसरा, गर्दन को यहाँ सीधे रखते हुए दाहिनी तरफ को, सांस को छोड़ते हुए दाहिनी तरफ मुड़ना है, लेकिन इसको उठाना नहीं है। इससे टच करने की कोशिश करनी है, लेकिन गले को टच करने की कोशिश करनी, कान को, ना कि इसको उठाना नहीं। सांस छोड़ के यहाँ, और सांस लेते हुए बीच में, सांस छोड़ते हुए लेफ्ट, सांस लेते हुए सेंटर, छोड़ते हुए राइट, सांस भरते हुए सेंटर। इस तरह दोनों तरफ 6-7 बार, हर एक्सरसाइज दोनों तरफ 6-7 बार करने हैं। इसके बाद जो तीसरा वेरिएंट है वो है सांस को छोड़ते हुए, ये पूरा टच होगा, टर्न होगा, इसको ऐसे बेंड नहीं करना है, ये सीधा ही रहेगा, और सिर्फ गला, ये पोर्शन राइट में जाएगा। और सांस को लेते हुए सेंटर, सांस छोड़ते हुए दूसरी तरफ, पूरा इसको टर्न करना है। ये आपके उस पे मसल्स पे जोर आने चाहिए, इधर ये दबना चाहिए। उसी तरह से सांस भरते हुए सामने, सांस छोड़ते हुए दाहिने। ये एक्सरसाइज भी आपको 7-7 बार दोनों तरफ करना है। इसके बाद इसका चौथा वो है सांस को छोड़ते हुए नीचे,
अभी सांस को भरते हुए ऊपर और यहाँ तक आएगा, फिर सांस को धीरे धीरे छोड़ते हुए नीचे। अभी सांस को फिर भरते हुए ऊपर, सांस छोड़ते हुए नीचे, सांस भरते हुए ऊपर, सांस छोड़ते हुए नीचे। इसी तरह से कई लोग इसको एक ही तरफ से 7 बार लगातार करते हैं, दूसरी तरफ से, उसमें आपको थोड़ा चक्कर आने का डर रहता है। लेकिन यदि आप, अपना पर्पस है कि इस गले को मसाज करना, गले के मसल्स को एक्टिव करना, तो हमारा पर्पस सॉल्व होना चाहिए, इसलिए अल्टरनेट करें, वो अच्छा रहेगा। अभी हम इसमें दूसरा करेंगे फॉरवर्ड बेंडिंग, बैकवर्ड बेंडिंग। इसके लिए ताड़ासन पोजीशन, इसको पैर मिला के भी कर सकते हैं। जो पैर मिला के हम आगे फॉरवर्ड करेंगे तो दोनों हाथ हमारे साइड से झूलेंगे और फिर ऊपर जाएंगे। सांस को भरते हुए ऊपर, सांस को छोड़ते हुए, सांस को भरते हुए, सांस को छोड़ते हुए नीचे। इसमें यदि आपको इसमें बैलेंस में दिक्कत होती है दोनों पैर को जोड़ के ताड़ासन में करने के लिए, तो आप पैर को कम से कम 6 इंच खोल दें। 6 इंच खोलने के बाद अभी जब आप उसको करें, सांस भरें ऊपर और सांस छोड़ लें, सांस जब छोड़ें तो इसके अंदर स्विंग करेगा। इसमें ये ध्यान देने की ये जो फॉरवर्ड बेंडिंग बैकवर्ड बेंडिंग में है, इसमें और पादहस्तासन में फर्क है। पादहस्तासन में हम जमीन को टच करते हैं, पैर को टच करते हैं, सिर को नीचे लाते हैं, लेकिन इसमें क्या है, हम नीचे झुकेंगे लेकिन ये स्विंग करेगा, हाथ स्विंग करेगा। तो ये है फॉरवर्ड बेंडिंग एंड बैकवर्ड बेंडिंग। अभी हम करेंगे ट्विस्टिंग। ट्विस्टिंग के लिए हम 1 फीट का गैप करेंगे दोनों पाँव के बीच में और दोनों हाथ सामने। जब हम सांसों को लेंगे तो ये हाथ चेस्ट के ऊपर आएगा और ये पूरा जो है यहाँ से ट्विस्ट करेगा और गर्दन भी हमारा ऐसे ट्विस्ट करेगा जिधर हमारा हाथ जा रहा है, उसको देखने की कोशिश। फिर सांस छोड़ते हुए, सांस छोड़ते हुए, सांस लेते हुए, सांस लेते हुए, सांस छोड़ते हुए। तो इस तरह से ये हमारा ट्विस्टिंग है। इसमें हमारे पूरा गला दाहिने की तरफ और बाएं की तरफ मुड़ रहा है, जिसकी वजह से ये हमारा ये रीजन एक्टिवेट होता है। तो लूजनिंग एक्सरसाइज में मैं अब बताऊंगा आपको पवन मुक्तासन। पहले एक पाँव को मोड़ते हुए एक्सेल करके और घुटने को छाती से दबाना है और नाक को यहाँ टच करना है। ये पैर सीधा, ये पैर सीधा रहेगा, मुड़ेगा नहीं। ये सिंगल पाँव से हुआ। इसके बाद अभी हम पैर को इनहेल करते हुए ऊपर खींचे, इसको लॉक किया और इसको घुटने को दबाएंगे पेट के ऊपर, छाती के ऊपर और नाक को टच करें। यह है पवन मुक्तासन। पवन मुक्तासन के बाद मैं बताऊंगा सूर्य नमस्कार। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11
12। अब इसके बाद हम करेंगे योगासन। योगासन प्रैक्टिस जिसके द्वारा हम स्नोरिंग को बहुत हद तक रोक सकते हैं। इसमें सबसे पहला है अर्धकटी चक्रासन। ताड़ासन पोजीशन, सांस को इनहेल किया, ऊपर ले गए, इनहेल किया, ऊपर ले गए, ये पूरा खिंचाव आएगा और उसके बाद हम इसको दाहिनी तरफ सांस को छोड़ते हुए जहाँ तक जा सकते हैं जाएंगे और ये पूरा स्ट्रेच होगा। अर्धकटी चक्रासन। अर्धकटी चक्रासन के बाद अभी हम करेंगे वक्रासन। वक्रासन में कई वेरिएंट हैं। जो बिल्कुल सिंपल है वो है ये वेरिएंट है। इसमें ये पूरा यहाँ ये पूरा प्रेस पड़ता है और यहाँ पैर पकड़ के ये पूरा दाहिनी तरफ ये पूरा उधर जाता है। सांस नॉर्मल ब्रीदिंग। अभी सांस इनहेल करते हुए सामने, उसी तरह से दूसरी तरफ भी करना है। कभी भी कोई भी आसन करते समय दोनों साइड करना है, एक साइड नहीं, क्योंकि शरीर का बैलेंस होना बहुत जरूरी है। कंधे के ऊपर से इसमें जो कठिन वेरिएंट है वो है सांसों को पूरा छोड़ के ये अंगूठे को पकड़ना है, बाएं की तरफ पूरा टर्न, दाहिने की तरफ पूरा टर्न करना है और पीछे की तरफ देखने का कोशिश। सिर इधर कंधे पे टिक सकता है। उसी तरह से दूसरी तरफ सांस लेते हुए वापस। इसका तीसरा वेरिएंट भी है जो कुछ इस तरह है। इस पैर के अंगूठे को इस पैर के नीचे रखना है और सांसों को इनहेल करते हुए ऊपर जाएं, सांसों को एक्सहेल करते हुए नीचे आएं और बाएं हाथ के कोहनी से पैर को, दाहिने पैर को दबाते हुए बाएं हाथ के उंगलियों से दाहिने पैर के अंगूठे को पकड़ लेना और फिर दाहिनी तरफ टर्न। उसी तरह से दाहिनी तरफ भी। इसमें जो लास्ट वेरिएंट है वो सांसों को छोड़ते हुए इस पैर के इस अंगूठे को पकड़ना और दाहिने की तरफ मुड़ना। इसी तरह से दूसरी तरफ। अभी इसके बाद मैं बताऊंगा भुजंगासन। भुजंगासन के लिए छाती के दोनों तरफ अपने हथेलियों को नीचे जमीन पर लगाएं, दोनों पैर मिले हों पीछे, पंजे बाहर की तरफ खींचे हुए और इसके दो हैं। ये अर्ध हुआ। अभी आधा करने से आपके पूरे हाथ के मसल पे, शोल्डर मसल्स पे जोर पड़ता है। अभी इसके बाद ये पूरा भुजंगासन हुआ। पूरे भुजंगासन होने से आपका पेट का मसल पूरा ऊपर की तरफ खींच रहा है। ऊपर की तरफ देखने की कोशिश करें। आपका पूरे पेट का जो मसल है वो टोन होगा और इसके फैट कम होंगे। ये हुआ भुजंगासन। भुजंगासन के बाद शलभासन। शलभासन के लिए पोस्चर यही रहेगा। दोनों हाथ की हथेली जंघे के नीचे और श्वास अंदर भरते हुए दोनों पैर पीछे से ऊपर उठेंगे, पूरे दोनों घुटने टाइट रहेंगे। यह है शलभासन। शलभासन के बाद मैं बताऊंगा धनुरासन। धनुरासन के लिए भी यही पोस्चर। अभी दोनों पैरों को एंकल से पकड़ लेंगे,
दोनों घुटने में थोड़ा सा गैप रहेगा। और अभी सांस को अंदर भरेंगे। सांस को अंदर भरते हुए छाती भी उठाएंगे और पीछे से पैर को खींचेंगे ताकि वो धनुष की तरह बन जाए। इससे पूरा आपके पीछे के जितने फैट्स हैं ये बर्न होंगे, पेट के फैट्स बर्न होंगे। ये धनुरासन। धनुरासन के बाद सर्वांगासन। सर्वांगासन के लिए पहले दोनों पैर को सर्वांगासन के बाद हलासन, और सर्वांगासन से ही हम चले जाएंगे हलासन में। जितना हो सकता है जाएं। जमीन पर टच होता है तो बहुत ही अच्छा, नहीं होता है कोई बात नहीं, घुटना मोड़े नहीं, घुटना टाइट ही रखें और धीरे धीरे सर्वांगासन पोजीशन में आ जाएं और फिर धीरे धीरे नीचे आ जाएं। अभी इसमें आपको एक और आसन उष्ट्रासन। उष्ट्रासन से जब हम उस क्रिया को करते हैं तो पूरा इस पे खिंचाव पड़ता है और हमारा ये पोर्शन टोन होता है, इसको मसाज मिलता है। अभी योगासन के बाद हम करेंगे प्राणायाम। प्राणायाम करने से पहले हमको क्रिया करना जरूरी है, क्योंकि क्रिया जो है वो शरीर को प्राणायाम के लिए फिट करता है। तो क्रिया में क्या है कि हमको नेति करना है। नजल पैसेज को क्लियर करने के लिए नेति बहुत जरूरी है। नेति में जल नेति और सूत्र नेति। जल नेति एक तरफ से पानी डालते हैं इधर से और दूसरी तरफ से मुंह खुला रहता है और मुंह से सांस को लेते हैं और दूसरे नाक से पानी गिरता रहता है। उसी तरह से जब इस नाक से डालेंगे, मुंह खुला रह करके और सांस लेंगे, फिर वो इधर से पानी बाहर निकलता रहेगा, वो नेजल पैसेज क्लियर होगा। उसी तरह से सूत्र नेति के लिए हम यहाँ से सूत्र नेति डालते हैं, जो इधर से हो करके हमारे जो कंठ में जहाँ पर ऊपर टॉन्सिल आ रहा है वो वहाँ पर निकलेगा और हमारे 3 उंगली से अंदर डाल के और उसको पकड़ के हम लाएंगे और वो कैथेटर होता है और वो हम उसको ऐसे पकड़ के इसको नेजल पैसेज को क्लियर करेंगे। उसी तरह से दूसरी तरफ भी डालते हैं, यहाँ से इस नाक से और फिर इधर निकलेगा, फिर इसको मसाज करते हैं तो दोनों नेजल पैसेज क्लियर होंगे, तो स्नोरिंग में काफ़ी कमी आएगी। इस तरह से ये है नेति। अभी उसके बाद वमन धौती। वमन धौती में पानी पी करके मैक्सिमम जितना पानी पी सकते हैं, 1.25 लीटर 1.5 लीटर गुनगुना पानी, और उसको यदि सॉल्टेड है तो बहुत अच्छा, लेकिन जिसको बीपी है वो सॉल्टेड नहीं पिए, प्लेन वाटर पी सकते हैं। और जब पूरा पानी भर जाए, ऐसा लगे कि वोमिटिंग होगा, तो थोड़ा सा पेटों का हलन चलन करें और उसके बाद ये 3 उंगली डाल के और हमारे यहाँ टॉन्सिल है उसके जीभ के लास्ट एंड पे उसको टच करके दबाएंगे तो पूरा पानी बाहर आएगा। उसको एक बार में यदि पूरा पानी बाहर नहीं आता है, दूसरी बार करें, तीसरी बार करें, पानी बाहर आ जाएगा। जब ये कर लेते हैं, इसके बाद कपालभाति जरूर करें ताकि जो कहीं थोड़ा सा पानी बचा हुआ है वो निकल जाए। इसके बाद हम करेंगे प्राणायाम। प्राणायाम में करेंगे भस्त्रिका। भस्त्रिका में सांसों को फोर्सफुली लेना और फोर्सफुली छोड़ना। सांसों को फोर्सफुली लेना और फोर्सफुली छोड़ना। इसको ज्यादा फास्ट नहीं करें, लेकिन ज्यादा स्लो भी नहीं करें। पूरा उससे थ्रस्ट होना चाहिए सांस बाहर निकलने में, तो हमारा तो पूरा पैसेज क्लियर होगा। इसके बाद हम करेंगे कपालभाति। कपालभाति में सांसों को बाहर छोड़ना। जनरली कहा जाता है कि सांस अंदर लेना नहीं है, सिर्फ बाहर छोड़ना है, लेकिन ऐसा कुदरत ने बनाया नहीं है। क्या है कि जब भी हम सांस को बाहर छोड़ते हैं, जैसे हम कपालभाति किया, तो वापस सांस को ये होने के लिए, रिस्टोर होने के लिए वो एक छोटा पैसेज अंदर जाता ही है, लेकिन वो ब्रीथ लेना नहीं हुआ, लेकिन हम तुरंत फिर उसको, लेकिन हम जब सांस इनहेल करते हैं क्या करते हैं,
हम सांस इनहेल नहीं कर रहे हैं, हम उसको सिर्फ ब्रीथ आउट कर रहे हैं और पूरी ताकत से हम बाहर कर रहे हैं, इसलिए वो सिर्फ एक्सहेलेशन होता है। इसके बाद नाड़ी शुद्धि। नाड़ी शुद्धि में दाहिना नासिका बंद करके दाहिना नासिके को दाहिने हाथ के अंगूठे से दबा के बाएं नाक से सांसों को अंदर लेना और वे इंश्योर करें कि आप एब्डोमेन से सांस ले रहे हैं। एब्डोमेन में मूवमेंट होना चाहिए। इसको बाएं नासिका को दबाएं और दाहिने नासिका से बाहर निकाल दें। इसमें जिस रफ्तार से आप ले रहे हैं उसी रफ्तार से बाहर। इसमें यह ध्यान देने वाली बात है कि आवाज नहीं होना चाहिए। सांस अंदर जाते समय और बाहर आते समय आवाज नहीं होनी चाहिए। ये नाड़ी शुद्धि। नाड़ी शुद्धि के बाद उज्जयी प्राणायाम। उज्जयी प्राणायाम में ये सांसों को अंदर लेना है, लेकिन इसको गले के दोनों नसों को, नाड़ियों को सिकोड़ते हुए और सांसों को अंदर भरना है। नाक से ही जाएगा, लेकिन सांसों को जब अपने अंदर खींचा तो इसको दबाना है, नीचे चोटी को नीचे दबाना है। तो जो यहाँ ग्लैंड्स हैं इस पर दबाव पड़ेगा, मसल्स पे दबाव पड़ेगा। और जितना आप सांस आराम से रोक सकते हैं, स्ट्रेन नहीं देना है। आराम से जितना रोक सकते हैं उतना रोकिए। जब होता है कि हाँ हम सांस नहीं रोक पाएंगे, इस लॉक को यहाँ से खोलिए और दाहिने नासिकों को बंद कीजिए और बाएं नासिके से सांसों को धीरे धीरे बाहर निकाल दीजिए। 1-2 सांस नॉर्मल लीजिए, फिर उसके बाद इसमें हमेशा जब भी आप सांस अंदर भरते हैं, बाहर निकालने के लिए दाहिना नाक को बंद करके बाएं नाक से ही निकालना है। ये हमेशा ध्यान देना है। और इसको आप 3 से 5 बार करिए। लास्ट में है भ्रामरी। भ्रामरी में जब आप आवाज करते हैं तो आपको वाइब्रेशन फील करना है। एक भौंड़े के उसकी तरह, जैसे भौंड़ा आवाज करता है उस तरह से आपके इसमें से वेव्स की तरह निकलने चाहिए और आपको वाइब्रेशन फील होना चाहिए। भ्रामरी के लिए इसमें सांस को अंदर भरना है और इस तरह से आवाज करना है, वाइब्रेशन हो। तो ये रहा स्नोरिंग को कंट्रोल करने के लिए यौगिक मैनेजमेंट। प्राणायाम के बाद हम करेंगे मेडिटेशन। मेडिटेशन बहुत जरूरी चीज है, कारण कि हम लोग शरीर को एग्जॉस्ट किए हैं बहुत। ये सारा कार्रवाई करने में हम लोग शरीर के काफी शक्तियों को एग्जॉस्ट कर दिए हैं। अभी हमारा ब्रीथ भी तेज है, तो हम क्या है, हमारे शरीर को, दिमाग को शांत होना चाहिए। जब दिमाग शांत होगा तो हमारा ब्रीदिंग अपने आप शांत हो जाएगा। और यदि ब्रीदिंग शांत होगा, ब्रीदिंग स्लो होगा, तो ऑटोमेटिकली हमारा दिमाग शांत हो जाएगा। इसलिए किसी भी मेडिटेटिव पोस्चर में बैठ जाएं। जैसे हम आपको पहले बता चुके हैं कि मेडिटेटिव पोस्चर्स 5 हैं: पद्मासन, अर्ध पद्मासन, सिद्धासन, सुखासन और वज्रासन। तो इस तरह से ये 5 हैं। पांचों में से कोई भी आप आसन एडॉप्ट कर लें और उसके बाद सांसों को ध्यान दें। ये नीचे आ रहा है, ये नाभि तक आया और फिर उसके बाद फिर नाभि से चला
और ये ऊपर की तरफ जा रहा है, फिर नीचे की तरफ आ रहा है। धीरे धीरे आप उन सांसों पर नज़र रखें। धीरे धीरे अपने आप आपकी ब्रीदिंग स्लो हो जाएगी, और जैसे जैसे आपकी ब्रीदिंग स्लो होती जाएगी आपका माइंड, दिमाग वो शांत होता जाएगा। जो ही आपको ये होता है कि हाँ अभी हमारा ब्रीदिंग शांत हो गया है, आप आराम से अपने आँखों को धीरे धीरे खोलें और फिर प्रभु को नमस्कार करें, ताकि हमारा सेशन कंप्लीट हुआ और फिर आप अपने काम में चले जाएं, अपने दिनचर्या का आप काम करें। कोई भी अपने काम जो है ना रूटीन का करें, उसमें कोई दिक्कत। आज इतना ही, बाकी कल हम फिर दूसरे वीडियो लेकर के हाजिर होंगे। तब तक इजाज़त दीजिए। धन्यवाद।